बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सैयद मीर कैटल फार्म की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। नाज़रीन, एक नया आइडिया शेयर करने के लिए कि आपने अगर ब्राह्मण फार्मिंग करनी है या ब्रीडिंग का काम करना है तो हमारे दिए गए नंबर पर हमारे साथ रब्ता करें। हम आपको अपना तमाम ब्रीडिंग सिस्टम दिखाएंगे। और ये देखिए कितने ज़बरदस्त जानवर जो अभी ब्रीडिंग कर रहे हैं। हमने इनको शाम का चारा भी डाला है, साथ इसमें वंडा हमने मिक्स किया है। दोपहर के टाइम हम इनको सब्ज़ चारा देते हैं, सुबह हम इनको वंडा देते हैं, शाम इनको वंडा देते हैं और साथ मिल्की के जानवर को उनको अपना वंडा देते हैं। तो कोई भी हमारे साथ रब्ता करना